आज हम लोग बनाने जा रहे हैं चावल का आटा, बेसन और आलू का इस्तेमाल करके बहुत ही टेस्टी स्नैक। तो देखिए सबसे पहले मूली लिया है, उबले हुए आलू लिए, गाजर लिए, फिर इसके अंदर हम लोगों ने देखिए बारीक कटे हुए प्याज डाल दिए, उसके ऊपर से अदरक मिर्चा का पेस्ट डाल दिया, फिर इसके ऊपर से मेथी डाल दिया, चावल का आटा डाला है, 1 कटोरी बेसन डाला है, फिर इसके ऊपर से हम लोगों ने काली मिर्च का पाउडर डाला है, जीरा डाला है, अजवाइन डाला है, हल्दी पाउडर डाला है, धनिया पाउडर डाला है, गरम मसाला डाला है, स्वाद अनुसार नमक डाला है, फिर इसे एकदम अच्छे से डो की तरह शेप दे दिया है। फिर हाथ में देखिए हम लोगों ने तेल लगाया, फिर इसे एकदम अच्छा अपना मनचाहा शेप दे देंगे। मैंने सिलेंडर का शेप दिया था, फिर इसको एकदम अच्छे से सफ़ेद तेल में कोट करेंगे और फिर इसे पैन में डाल के अब अलट-पलट के हर तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे। बहुत टेस्टी बनता है, एक बार ट्राई ज़रूर से करिएगा, लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एन्जॉय।